Today, UPSC declared the result of prelims examination 2023, and I can see a few of you on the screen already. Others will join in. Manu दिख रहा है, आशीर्वादित है, श्री लक्ष्मी है, अनिकेत साइकिल है. Guys, बहुत छोटा इंटरेक्शन होगा. यहां पर किसी प्रोग्राम की बात नहीं करेंगे. यू ऑल वर पार्ट ऑफ डोमिनेट प्रिलिम्स प्रोग्राम. लेकिन आज मैं आप लोगों से जानना चाहता हूं, लाइक लेट्स फॉर सम टाइम लेट्स अज्यूम कि आई एम नॉट योर मेंटोर. ठीक है, मैं एक फ्रेंड हूं आपका और आप लोगों ने प्रिलिम्स क्लियर किया है. सो आई एम क्वाइट इंटरेस्टेड टू नो फ्रॉम यू नाउ, बीट मनु, आशीर्वादित, श्रीलक्ष्मी, अनिकेत और अदर्स हु विल बी जॉइनिंग इन, कि कैसा रहा इन पिछले महीनों का जर्नी एंड हाउ वॉज द एग्जाम डे. आप लोगों ने किस तरह से इस जर्नी को कंप्लीट किया. वी आर स्पीकिंग विद रिस्पेक्ट टू प्रिलिम्स ओनली. And how did you perform? And how did it translate into you passing prelims? I'm not a mentor. I'm just a friend of yours. मैं आप लोगों से जानना चाहता हूँ. First of all, many congratulations on your prelims. And again, before speaking ahead, like let's be very prudent. Let's be very practical, guys. हमको पता है कि prelims तो हमने clear कर लिया है, लेकिन next hurdle जो है हमारा mains. जो मेन हर्डल है दैट इज मेंस जो हमारे सामने खड़ा है. और मैंने लगभग आप सब लोगों के साथ फोन पर भी बात की है कि किस तरह से हमको टैकल करना है मेंस को. एंड हमारा कंप्लीट फोकस मेंस पर ही रहेगा. ऐसा नहीं कि प्रीलिम्स कर लिया, क्लियर कर लिया और हम बहुत खुश हो गए. सो गाइज, एक के बाद एक आप अपने इनपुट्स दे सकते हो विथ रिस्पेक्ट टू हाउ हैज इट बीन एंड हाउ डिड यू टैकल द पेपर. And this will act as an inspiration, guys. कुछ friends हमारे ऐसे भी हैं जो बहुत borderline पर अटक गए थे and they could not clear. बहुत border पे थे. उन्होंने मेहनत में कोई कमी नहीं रखी थी. आप लोगों ने जितनी मेहनत की है उन्होंने भी उतनी ही मेहनत की थी. So वो लोग जब आप लोगों को सुनेंगे they'll feel good कि हमारे ही friends हैं और हमारी ही तरह उन्होंने पढ़ाई की है. Thought process हमारे ही तरह थी and they cleared it. So श्री लक्ष्मी, आपने बताया था कि यू हैव टू गो आउट समवेयर. लेट्स स्टार्ट विद यू ओनली. यस सर. कि जो भी इनपुट्स हैं, डोंट थिंक मी एज अ मेंटर, आई एम जस्ट अ कॉमन फ्रेंड ऑफ योर्स. यस श्री लक्ष्मी. सर, प्रीलिम्स वाज ऑब्वियसली टफ. इट वाज वेरी डिफिकल्ट. इट वाज अ ह्यूज शॉकर ऑन दैट डे बिकॉज़ जो पैटर्न एक्सपेक्ट करके गए थे हम उससे तो काफी अलग आया था. एंड सो फर्स्ट 1 hour or so, I could attempt very less questions, like 20 to 30 questions only I could attempt. Then I realized that I can't clear anyways if I go with this speed. So and my accuracy generally, last two attempts mein I was all on the borderline. So my accuracy is around 65-70 cast. So I have to attempt more. With all the knowledge I have, all the techniques I have learned, everything I have put in, and I tried to attempt 90-95 questions. Okay, fine. And fortunately, most of them, my techniques or jo bhi maine, like whatever tangential knowledge and whatever I have learned so far, everything worked well and I have cleared it. Okay, this is quite interesting to hear, Shilakshmi. Aapne jaisa bataya, the way you told, in the first hour, you were able to do somewhere around 20 to 30 questions only. Yes, sir. But at the end, you could attempt more than 90, somewhere around 95. Yes, that sir. That is quite interesting. That is quite interesting, not only for me, but for other students as well. Yeah. The thing is, there was a moment like during the paper, I thought that I'm going to break down because it was very tough paper. And it was quite lengthy paper. But then I gathered myself. I thought that it is a battle. UPSC is playing with us. So we are not supposed to, you know. So I gathered all my strength. And that's how I think I overcame that feeling of, that I'm going to lose it. But then I overcame. And that's how I did. In the next 1 hour or so, I attempted, like tried to attempt 90-95 questions. And I got through. Very good, Silashmi. See, I find your point to be very important, very valid. In the first hour, 20 to 30 questions aap kar paye the. At the end, you could attempt somewhere around 95.
And what you said that you had almost on the verge of breaking down because of the pattern of the paper. But then what you said is that you realize that UPSC is playing with our minds. This realization came in the examination hall after that 1 hour of the beginning 1 hour ke baad. Very, very good. And then you took up things in your own hands. पहले पहले ऐसा लग रहा था कि चीजें हाथ से निकल निकल रही हैं. Then you took things in your own hand and then you attempted more. Very good. A very good input from your side, Sri Lakshmi. And that happiness shows on your face. That happiness shows on your face. Okay. Sujit is also smiling a lot. Sujit, you're on mute. You're on mute, Sujit. सर जी, मैं सुजीत से ऑडिबल मैंने सर। या सुजीत से मैंने फोन पर बात किया था. माय नेम इज सुदीप, सुदीप सर, इट्स माय यस यस ब्रदर्स सुदीप. आई कार्ड। तो सुदीप यस से सर, यस सर। आई हैड स्पोकन टू सुदीप ऑन फोन. ही हैड सेड दैट इट इज हिज फिफ्थ अटेम्प्ट इफ आई एम नॉट रॉन्ग सुदीप, यस यस सर, राइट. तो यस। पिछले पिछले 4 जो अटेम्प्ट थे ही कुड नॉट क्लियर प्रीलिम्स. दिस टाइम ही हैज क्लियर प्रीलिम्स एंड ही इज मूविंग विद फुल फोर्स टुवर्ड्स द मेन एग्जामिनेशन. ऑलरेडी हैज स्टार्टेड Already has started preparing for mains. Sujit, आपके कोई inputs कि किस तरह से आपने हैंडल किया, be it prelims सर, preparation और ऑन द एग्जाम डे पेपर को आपने किस तरह से हैंडल किया? आई एक्चुअली वांट टू से अबाउट माय प्रीवियस अटेम्प्ट सर। माय प्रीवियस ओके अटेम्प्ट वाज डिजास्टर सर। आई एक्चुअली वेंट इनटू डिप्रेशन। ओके आई वाज अनएबल टू क्लियर एग्जाम, सो आई वेंट इनटू डिप्रेशन। आई थॉट ऑफ टू पुट अ सेट टू लीव द सिविल साइड एंड आई हैड टू गो फॉर अदर अदर जॉब्स अदर थिंग, ओके बट आई डोंट नो हाउ इट हैपेंड। आई एक्चुअली स्टार्टेड सीइंग योर वीडियोस आफ्टर दैट। अच्छा I actually, ओके ओके yeah, after seeing your videos on YouTube, so I used to be, I used to watch your videos daily, sir, regularly. I used to follow you. Then I actually saw the video of your strategy, the not ओके just the knowledge, your three things you said, the creative mind, the knowledge, and क्रिएटिव माइंड. tactics. Yeah. I was really so connected with that, and I started the I was actually. Took that dominant teams 2.0, and actually Fine. that is something really that changed everything, sir. I'm really thankful to for that. After clearing, after watching your videos, taking me. आपकी आवाज नहीं आ रही सुजीत, आपकी आवाज नहीं आ रही है सुजीत. सुजीत, यू आर नॉट ऑडिबल नाउ. So I was able to. हाँ, नाउ Sorry यू आर for the ऑडिबल, नाउ यू disturbance, आर sir. ऑडिबल, Sorry यू for आर the ऑडिबल नाउ. sir. Yes, sorry for the disturbance, sir. Yeah. So after that, from 2016 to 2022, I was 2022. I was able to clear every mark, sir. Not just with border marks. I was able to clear it with something like a cakewalk. I was able to clear it. So Okay. then it boosted my confidence. But after seeing the 2023 paper for the first 1 hour, my mind was so blank. I actually didn't expect it to be such that. I the, Your mind usually went I used blank. That's what you're saying yes sir my in mind the went exam my hall. yes sir, yes sir my mind went blank. I was able to sir am I clearly audible sir? Yeah, you're audible. Your mind went blank. Then what Blank yes changed, sir. Sudip? What changed? What did you do after that? Then I gave my first iteration of the paper, sir. I completely studied the paper for once, and I was able to after completely studying the papers, I was able to put 31 questions right, sir. Okay. I was able to Okay. attempt 31 questions right. So then it boosted my confidence, it gave me confidence that okay, I need to get into the hard way. I should attempt at least 85 to 90 questions. I should bring my creative thinking, use all my tools, use all the weapons I have to at last I should clear the exam. So then I took every most of your I think sir actually you whatever you said about the logic, the something fishy in the statement, you asked me to identify the fishy thing in the statement. So first I was able to I thought identifying such statements, the fishy statements. So I was able to eliminate the statements, and I was able to put around 87 questions, sir. 87 87. questions, 87 questions, sir. And I checked the key. After checking the key, I got around 50 questions correct, sir. Just started, I checked the key. I got around 50 questions correct.
I'm actually satisfied with my paper one exam, sir. Okay. After completion of the exam, I'm satisfied. But paper two, that was really another shock. Paper two. Okay, paper two was another shock. Another shock, sir. It is something unimaginable. Yeah. But the thing is, sir, before 2 days of the exam, I actually went into your videos. Okay. Dr. Uncle Jolly thing. Achha, Uncle Jolly techniques. Yeah, Uncle What's Jolly that? technique that really went into my mind. Only I haven't enrolled for the CSAT, but I just saw the YouTube videos. Okay. Actually, Okay. last time I was able to get 100 marks in CSAT Okay. paper. Okay. So I was confident that I'm going to clear it, but so that way I didn't enroll for CSAT. But Okay. as I said, I enrolled, I saw the videos, and the Uncle Jolly technique really worked out. That was the Okay. only Good thing to that saved me. know. Yeah, Good to really, hear. sir. That yeah, Good to know, that sir. really saved me. And after checking it, I was at the borders. I got 77 marks in CSAT, around Okay. 80 marks in paper one. Okay. After checking the key, yeah. So I'm confident. I will be clearing, but there is some tension because I was unable to clear 4 prelims. So this fifth might be something that should be some miracle, of course. And there is a miracle. No, Sudeep, there is no miracle in this. You will find many, many rankers, many, many toppers who fail in prelims 2, 3, 4 times and then they bag a rank. So Sir. it is very much part of the process, right? Nothing No, sir. miraculous about Yes, it. sir. Sir, can I want to ask you something, sir. I think I may sound naive, but I should ask you. That is actually bugging my mind. Sir, there is a case filed in CSAT about CSAT on International Tribunal. Is there something we need to worry about? Nothing. Achha, you are asking those who have cleared in the exam, should they worry about the ongoing case? Yeah. Not at all. Not Okay, at sir. all. Thanks, sir. If at all, if That at is all, really if at relief. all, if at, if at all the tribunal or the court comes out with a decision, so it will take an inclusive stance at those Okay, who sir. have already cleared. It would not Sir. put them at a disadvantageous position. That never happens. Okay, sir. Right? Thank you, sir. That's really good to hear. So That's really no need to helpful. worry. No need to Okay, worry sir. about that. Okay, Fine. sir. Fine. Okay, sir. More people have joined in, guys. Please keep your cameras on. आप कैमराज ऑन रखोगे तो मैं आपसे बात कर पाऊंगा. समीर, आई वुड लाइक टू गेट अ शॉर्ट यस सर. इनपुट फ्रॉम यू. नाउ अगेन यू सीम वेरी हैप्पी. क्या रहा, कैसा रहा एग्जाम यस सर, समीर? इट वाज अ गुड एक्सपीरियंस सर. हाँ ठीक था, मतलब मेरे सर व्हाट विल माय वेदर आर कंटिन्यूइंग इंग्लिश और इंग्लिश सॉरी सॉरी समीर, सर, शुड आई कंटिन्यू इन इंग्लिश और हिंदी बोथ बोथ, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, इंग्लिश हिंदी वॉट एवर. सर? मतलब प्रिपरेशन तो मेरा स्ट्रॉन्ग बहुत ही हार्ड हार्ड था, तो मैं स्कोर का एक्सपेक्टेशन था कि जब मैं अच्छा ठीक ठाक करूंगा, पर मेरा स्कोर इतना नहीं अच्छा आ रहा था, मतलब मॉक्स में. पर पता नहीं कैसे इंट्यूशन हुआ था उस दिन, यूट्यूब ऐसे स्क्रॉल कर रहा था तो आपका एक वीडियो आया, तो मैं देखा. फिर मेरे को लकीली मैं उस वाले मॉक में जस्ट इमीडिएट डे मैं आपका अच्छा तब तक मैं डोमिनेट प्रीलिम्स में एनरोल नहीं किया था, बस वो ओके यूट्यूब वीडियो में जितना लॉजिक देखा, नेक्स्ट डे जो मॉक दिया था मैं अप्लाई किया, तो सडनली मेरा स्कोर मतलब 10 मार्क्स 15 मार्क्स मेरा थोड़ा सा राइज हुआ. ओके फिर मैं ओके डोमिनेट प्रीलिम्स में ज्वाइन कर दिया, फिर सब सही था. फिर मेरे स्कोर 100 के ऊपर आने लगे थे. फिर ओके मेरा जिस दिन एग्जाम था तो आई वॉज श्योर कि मैं, पर मैं था कि हाँ होप था कि हाँ इस बार सही जाएगा पेपर. फिर एग्जाम में तो शॉक ही सबको लगा, तो मेरे को भी बहुत बड़ा शॉक लगा था. इट वाज माय फर्स्ट टाइम, तो मतलब पहले स्टार्टिंग के 2 पेज देखा, मेरे को लगा जो स्टार्टिंग के 8 क्वेश्चन है तो पहले मेरे सेट में पहले ही 8 यही थे, तो मेरे को लगा ओके यही 8 थे, ओके बाकी तो ठीक है अब ओके हाँ तो सारे नॉर्मल ही. तो फिर मैं सडनली लास्ट पेज देखा, मैं लास्ट पेज भी यही है. फिर तो मेरा का फर्स्ट तो मेरे को सोचा कि इस बार तो होगा ही नहीं, मतलब श्योर था कि नहीं होगा, इतना टफ मेरा पेपर आ गया. अच्छा, एग्जाम हॉल में जब फिर आपने वो वाले फॉर्मेट देखे, वन ओनली, टू ओनली, थ्री ओनली, ऑल फोर, उनको देखकर थोड़ा सा डर लग गया कि इस बार तो मेरा नहीं होने वाला. हाँ वो श्योर सर. फिर उसके बाद पर क्वेश्चंस पढ़ते जब गया, फिर मेरे को फील आया कि जो
पैटर्न चेंज हुआ है पर फॉर्मेट चेंज नहीं हुआ है. फॉर्मेट वही जैसे यूपीएससी पूछती है कि मतलब जो लॉजिक लगता है वो लग रहे थे, पर बस ऑप्शन में छेड़छाड़ हुई है. पर जो पैटर्न आता है यूपीएससी का, जैसे मतलब आपने सिखाया था जो प्रीलिम्स में जैसे अप्रोच लेते हैं वही अप्रोच है, तो मैंने उसी अप्रोच से फॉलो किया. मेरे क्वेश्चंस लगते गए, फिर उस दिन आया था जब रात को एक इमीडिएट आंसर की कुछ निकल गया था एक इंस्टीट्यूशन का, तो मेरे इतने अच्छे नंबर नहीं आ रहे थे, समथिंग 78 आ रहा था मेरा. फिर मैं बहुत ही बुरा हालत था कि नहीं होगा इस बार प्रीलिम्स, 78 ही कहाँ ही कट ऑफ जाएगा इतना नीचे. फिर सब्सिक्वेंटली आफ्टर इनसाइट आइज का आया, दूसरे कोचिंग सेंटर का आया, तो फिर डिसेंट आ गए थे मेरे, मतलब 86, 88 और 92 ऐसे आ रहे थे उस रेंज में. तो मैंने ठीक है इस बार तो शायद निकल सकता है, देखते हैं क्या होता वेरी गुड. नाउ अगेन यू यू गेव अ गुड इनपुट समीर, कि ये जो 47 क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछे थे इस है. फॉर्मेट जी में, हाउ मेनी सेंटेंसेस आर करेक्ट, वन ओनली, टू ओनली, थ्री ओनली, ऑल फोर या हाँ नन, तो वो देखकर डेफिनेटली स्टूडेंट्स, आप लोग, आप भी काफी डर गए थे एग्जामिनेशन हॉल में. जैसे श्री लक्ष्मी ने भी कहा और जैसे सुदीप ने भी कहा, शुरुआत का जो पीरियड था, स्पेशली शुरुआत का आधा पौन घंटा, इवन 1 घंटा, दैट वॉज नॉट वेरी इफेक्टिव. पेपर को समझने में ही काफी ज्यादा टाइम लग रहा था शुरुआत में. सर, आई वांट टू से वन थिंग, इफ यू अलाउ सर. पुष्पेंद्र दिस, हु इज दिस? सर. पुष्पेंद्र, आपका कैमरा चालू करो, मैं आपको देख नहीं पा रहा हूँ. सर, मैंने कहा था कैमरा चालू करवाइए अच्छा ठीक है सर. ठीक है. यस पुष्पेंद्र, आप बताओ. सर, मतलब मेरे साथ थोड़ा उल्टा हुआ था सर. मुझे पता था कि ये सबके साथ गेम हो चुका है यूपीएससी का, तो सर मैं 2 घंटे पेपर में हंसे ही जा रहा था. इवन टीचर मुझे देख के हंस रही थी कि इसे क्या हो गया अच्छा है. सर, मेरे साथ काफी उल्टा हुआ और मुझे लगता सर ये काम कर गया. इवन मैं पेपर देके बाहर निकला सर, तब भी मैं हंस रहा था, बच्चे मुझे देख के हंस रहे थे. वो सब एक दूसरे को देख के हंस रहे थे, सबको लग रहा था कि सबके साथ आज खेल हो चुका है इस पेपर में. तो बट आपने सर, हंसते हंसते पेपर अटेम्प्ट किया. सर बस भगवान की ऐसी कृपा दे सर, हो गया. बाकी मुझे ऐसा लग रहा था कि सर सबके साथ ऐसा हुआ तो डेफिनेटली सब एक ही लेवल पे आ गए, तो अब थोड़ा वैसे ही हंस के काम करा जाए सर. वेरी गुड सी पुष्पेंद्र, आई मस्ट से अगर आप हंस रहे थे पेपर में और आपने हंस रहे थे, मतलब यू आर कंपोज्ड, हंसने का मतलब ये नहीं कि बिना वजह के हंस रहे थे, यू आर काम एंड कंपोज राइट, एंड इसी इसी टेम्परामेंट का आपको फायदा हुआ है एज आई सी इट. पुष्पेंद्र ठीक है, लेट्स लेट्स कम टू मनु. मनु आपसे भी मेरी फोन पर बात हुई थी, आप यस बताइए अपार्ट फ्रॉम व्हाट अदर्स हैव सेड आप क्या ऐड करोगे? सर, प्रीलिम्स एग्जाम से 2 दिन पहले, लाइक 2 डेज बिफोर, टू वन और 2 डेज बिफोर, आई जस्ट डिड यू नो ओवरव्यू ऑफ माय प्रिपरेशन ऑफ लास्ट 1 ईयर. ठीक है और उसमें मैंने देखा कि जो जो भी मैंने प्लान, टारगेट्स जो भी बनाए थे, सारे अचीव करें. अचीव कर लिए थे. ठीक है हाँ, 12 महीने, जो दिन पे जो चीज खत्म होनी चाहिए थी, जो सिलेबस कंप्लीट होना चाहिए था, जो मॉक टेस्ट होना चाहिए था, जो FLT होना चाहिए था, जो रिवीजन होना चाहिए था, वो सारे मैंने अचीव करे हैं. थोड़ा बहुत इधर उधर होता ही है, बट अचीव ठीक करे हैं. तो गॉट इट. पहला कॉन्फिडेंस वहां से आया. दूसरा, मॉक टेस्ट में मैंने अपनी स्ट्रेटेजी बना ली थी. मुझे ये था कि पेपर कैसा भी आएगा, मुझे ये तो करना ही है. तो उसमें मेरा ये था कि PYQs मैंने देखे थे, तो उसमें मैं, मतलब उसको मैं हलवा क्वेश्चंस बोलता हूँ. हलवा मतलब देखते ही आपको आंसर पता है जो. तो वो 2021 और 2021 2022 में भी 11 12 क्वेश्चंस वैसे थे, जो ठीक है ठीक देखते ही आपको आंसर पता है, जिसमें सोचना नहीं पड़ता. तो मेरा यह था कि सबसे पहले मुझे वो क्वेश्चंस अटैक करने हैं. एक स्ट्रैटेजी तो ठीक थी दिमाग में, और ठीक मेरा है कॉन्फिडेंस भी था कि मैंने जो चाहिए, जो मुझे करना चाहिए था, वो मैंने किया है. ये ठीक है कॉन्फिडेंस के साथ किया था मैंने. लेकिन एग्जैक्टली वही, जब जो सबने बताया, जैसे ही पेपर खोला, वो 3 4 मिनट में वो समझ में आ गया था कि खेल हो चुका है. और पुष्पेंद्र ने जैसे बोला, मुझे भी हंसी आ गई थी. मैं भी थोड़ा हंस हंस हंसी दिया था, है ना, आ क्योंकि स्माइल मेरी आ गई थी कि ओके चलो गेम हो चुका है. वो सेम वही आया कि अब सब एक ही लेवल पे आ गए. तो देन आई अगेन, वही स्ट्रेटेजी मेरी वही थी. मैंने कहा कुछ भी हो जाए, मेरी स्ट्रेटेजी वही रहेगी. सो आई डिड द सेम थिंग, बट 11 15 तक आई रियलाइज कि मेरे 63 क्वेश्चन ही हुए हैं, विच ओके आई न्यू इट वॉज नॉट सफिशियंट इनफ. सो जैसे कि हर राउंड में हम करते हैं, वी मार्क द आंसर्स, यू नो, जो ऑप्शंस जो हमें लगता है कि डाउट वाला है. सो लास्ट के 15 मिनट में आई डिड 17 क्वेश्चंस. दिस दिस स्ट्रैटेजी आई वॉज नॉट फॉलोइंग इन द मॉक टेस्ट, एंड इट वॉज स्ट्रिक्टली, मतलब काफी लोगों ने बोला था कि यू शुड नॉट डू लास्ट 15 मिनट में, यू नो, धड़ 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 धड़.
दैट इज वेयर 2021 अटेम्प्ट एंड 2022 अटेम्प्ट दोनों मेरा इसी वजह से खराब हुआ था, बट दिस टाइम इट रिक्वायर्ड द क्वेश्चन पेपर रिक्वायर्ड टू टेक रिस्क बिकॉज एज समीर सेड क्वेश्चंस सेम है, अप्रोच भी सेम ही लग रही है उनको सॉल्व करने के लिए, जैसे डोमिनेट प्रिलिम्स में हमने करा था लॉजिक सेम ही लग रहा है, एलिमिनेट करना है एलिमिनेट करना ही पड़ रहा है, लेकिन हम जो ऑप्शन मार्क कर रहे हैं वो मैं कॉन्फिडेंस इतना कॉन्फिडेंट नहीं कि ऑप्शन सही है कि नहीं, बस वहीं पे गेम है, अप्रोच तो क्वेश्चन सॉल्व करने की सेम ही है, ओके आई न्यू सो कि वहां हाँ, पे कॉन्फिडेंस नहीं है तो उसको कॉन्फिडेंस को जगाना ही पड़ेगा। मनु मनु और पुष्पेंद्र आप दोनों ने एक ही बात की। बेसिकली आप लोग ये बोल रहे हो कि फॉर्मेटिंग बदली है, क्वेश्चंस की फॉर्मेटिंग बदली है, लेकिन इफ यू लुक इट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ लैंग्वेज, पेपर की लैंग्वेज चेंज नहीं हुई है। फिलोसॉफिकल सेंस में देखो, पेपर जिस तरीके से फ्रेम होता है वो चेंज नहीं हुआ है, और स्ट्रक्चर, बेसिक स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, जिस तरीके से स्टेटमेंट फ्रेम होती हैं, ऑप्शंस फ्रेम होते हैं, दैट हैज नॉट चेंज। फॉर्मेट जरूर चेंज हुआ है कई हद तक से। फॉर एग्जाम्पल, असर्शन रीजनिंग का ना एक फॉर्मेट ज्यादा यूज हुआ है, एंड हाउ मेनी ऑफ द अबव स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, वो वाला फॉर्मेट ज्यादा यूज हुआ है। दैट्स और व्हाट यू आर सेइंग। एक बात और ऐड करनी थी सर, आपके एक बात याद आ सर, ये वीडियो यूट्यूब पे जाएगी क्या सर? आई डोंट नो, शायद चली जाए, शायद चली जाए, अच्छा लेकिन फिर बोल सर, दो। सर वो एलिमिनेशन वाला है सर, इसमें भी जो ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन थे सर, इसमें भी एलिमिनेशन हो रहा था सर, आपको एलिमिनेशन वाली बात वहां पे क्लिक करी थी सर, अगर हम उसमें सर मैं आपको क्वेश्चन दिखा दूंगा कि जैसे वो स्विट्जरलैंड वाला क्वेश्चन था गोल्ड वाला, अगर आप ये इमेजिन कर लो कि कंट्री छोटी है वहां पे गोल्ड रिजर्व ज्यादा नहीं होगा, आपने एक स्टेटमेंट अगर आपने रॉन्ग कर दिया वो जो उसमें था कि स्टेटमेंट टू इज रॉन्ग स्टेटमेंट वन ऑटोमेटिक करेक्ट हो जाता, तो सर वो एलिमिनेशन से वो आंसर भी हमें मिल सकता था अगर थोड़ा बहुत ये लॉजिक हमने लगाते डोमिनेट तो। में काफी प्रैक्टिस किया था हाँ पुष्पेंद्र। यस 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 सर, यस सर, तो एग्जैक्टली वही वो जो पुष्पेंद्र बता रहा है वही लगा था, लेकिन जब एग्जाम हॉल से बाहर निकले तो मेरे सेंटर पे तो बच्चे रो रहे थे, मतलब गर्ल्स वर लिटरली क्राइंग एंड इवन आई वाज वेरी फ्यूरियस, मेरे को भी गुस्सा आ रहा था, ऐसा लग रहा था कि यूपीएससी ने चौराहे पे खड़े होके बेइज्जती कर दी है, मतलब पूरी तरीके से, क्योंकि बहुत हार्ड वर्क लगता है सब सबका लगता है, हाँ घर पे जाके मैं थोड़ा बर्स्ट आउट भी हुआ था बिकॉज आई वॉज वेरी पता नहीं एक अजीब सा इमोशन था, बट देन आई काम डाउन केम बैक फॉर द सेकेंड पेपर, सेकेंड पेपर वॉज टफ फॉर मी व्हेन आई लुक्ड एट द आंसर कीज, अभी 2-3 दिन पहले ही मैंने देखा, अब तक हिम्मत भी नहीं हो रही थी, सो आई लुक्ड एट कि फर्स्ट पेपर तो मेरा अच्छा मार्जिन से क्लियर हो रहा था, बट सेकेंड पेपर में 2 आंसर कीज में फेल हो रहा था, मैं 2 में पास हो रहा था, तो सी सैट वॉज आई थिंक, और जैसे ही सी सैट का पेपर खत्म होता था पर्सिस्टिंग नेक्स्ट टू मी ही सेड कि इस बार बहुत से लोग सी सैट की वजह से प्रॉब्लम में आएंगे, तो सी सैट वॉज मोर चैलेंजिंग आई बिलीव देन समहाउ पेपर एंड वन। सीसेट वाला फैक्टर लास्ट ईयर भी था एक्चुअली। इस साल का पेपर डिफिकल्ट था, नो डाउट, यस लेकिन पिछले साल भी यही चीज थी, पेपर वाज डिफिकल्ट एंड कट ऑफ का सॉर्ट ऑफ डिसाइडर था पिछले साल भी सीसेट, सर सर बट इस साल उसका इम्पैक्ट ज्यादा है कट ऑफ पर, यस सर अनडाउटेडली अनडाउटेडली। फाइन, आशीर्वादित आशीर्वादित आप क्या ऐड करोगे? गुड गुड इवनिंग सर। इवनिंग गुड इवनिंग। सर एम आई ऑडिबल? यस यू आर ऑडिबल। सर आई वुड लाइक टू बिगिन फ्रॉम दिस सीसैट फर्स्ट। लाइक ओके सर आई वाज यूज्ड टू डूइंग 60 64 क्वेश्चन इन माय प्रीवियस अटेम्प्ट आउट ऑफ 80, बट इन द फर्स्ट आवर आई कुड ओनली डू 17। लाइक दैट वाज अ शॉकर मोमेंट एट द 1 आवर सेशन ऑफ माय फर्स्ट हाफ। सो सर देन आई थॉट दैट लाइक आई हैव टू बी काम। लाइक इसमें तो कट ऑफ का भी सीन ही है ना कि 67 तो लाने ही पड़ेंगे, तो GS1 में हो सकता है कि पेपर बहुत टफ है तो कट ऑफ कम चले जाएगी, बट इसमें थोड़ा वो पैनिक मोड 1 घंटे के बाद आ रहा है कि 17 क्वेश्चन ही हुए हैं। एंड आई वाज यूज्ड टू आशीर्वादित, आप अपना सिक्सटी कैमरा सिक्सटी फोर इन ऑफ द कर पीरियड, सकते और हो, पेपर थोड़ा पर तो ज्यादा नेटवर्क टफ का है, इशू और बट आपके ये भी पता पास, था कि एंशियर में एरर आप आ कैमरा जाते ऑफ कर हैं सकते हो, क्योंकि आपकी आवाज क्लियर जब आएगी, वेरिएशन रहती है कैसे आप पूछ रहे हो। और यू कैन स्विच ऑफ योर कैमरा, आपकी आवाज क्लियर आएगी आशीर्वादित। अच्छा, विल कम बैक टू आशीर्वादित आफ्टर सम टाइम। नेटवर्क इश्यू आ रहा है आशीर्वादित के पास। आकांक्षा, आपने अभी ज्वाइन किया है? पूछ रही है। यस सर, यस, तो कैन यू स्विच मेन ऑन जो योर कैमरा, आई क्वेश्चन कैन है सी यू ऑन द सीसैट स्क्रीन का फर्स्ट आकांक्षा, सर, एक्चुअली आपकी माय सेल्फी आपकी कैमरा इज काम नॉट रहे। वर्किंग। ओके फाइन,
आशीर्वादित आप अपना कैमरा स्विच ऑफ करो, उसके बाद आपकी आवाज ऑडिबल रहेगी। आकांक्षा, क्या यस क्या सर, क्या ऐड यू करोगे आप? पेपर पेपर के दिन क्या रहा परफॉर्मेंस? कैसे आपने परफॉर्म किया? कैसे आपने टैकल किया उस प्रेशर को? तो सब लोग यहाँ पर बोल रहे हैं कि द प्रेशर वॉज ट्रेमेंडस। पहले 1 घंटे में कुछ लोग बोल रहे हैं कि दे कुड नॉट सॉल्व मेनी क्वेश्चंस। कुछ लोग तो यस सर, ऑलमोस्ट ब्रेक डाउन हो चुके थे, ब्रेक डाउन होने के वर्ष पर थे। ऑन द कॉन्ट्रेरी कुछ लोग बोल रहे हैं कि वो तो काफी हंस रहे थे शुरुआत से, उनको समझ में आ गया था कि यूपीएससी ने कुछ रेडिकल करने की कोशिश की है इस बार। यस सर। आप क्या ऐड करोगे? वो प्रेशर मुझे जब मैंने फर्स्ट क्वेश्चंस देखे तो जरा प्रेशर बिल्डअप होने लगा। फिर बाद में और अटेम्प्ट भी नहीं हो रहे थे। फिर जैसे आगे आगे चली तो पॉलिटी के आए, इकोनॉमी के आए, वो सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे, तो एक कॉन्फिडेंस आया कि नहीं अभी भी होप है। सिंपल थे। फिर मैं हाँ फिर मैं पीछे गई और पीछे वाले क्वेश्चन फिर अटेम्प्ट होने लगे जब मैं रिलैक्स हो गई तो, और फिर अच्छे से अटेम्प्ट कर पाए। और फर्स्ट अटेम्प्ट में मेरा ऐसा एटीट्यूड था कि रिस्क नहीं लेने का, जितना आता है उतना, तो मैंने 66 ही किए थे। पर इस बार आपके जो ट्रिक्स आपने सिखाए थे वो सब करके 89 हो गए थे। और 89। वो प्रेशर जो, हाँ ओके। सो जो प्रेशर 30 मिनट्स के बाद, जो सिंपल क्वेश्चन आने के बाद थोड़ी रिलैक्स तो आकांक्षा, बेसिकली हेलो, एम हाँ आई ऑडिबल आकांक्षा, सर? यस यस प्लीज कंटिन्यू, प्लीज कंटिन्यू। यस सर। और सर मतलब पहले फर्स्ट जब इम्प्रेशन ये था कि सारे वन पेयर टू पेयर वाले आ गए हैं तो डर गई थी, पर एक्चुअली क्वेश्चन का फॉर्मेट वैसे था, आपके ट्रिक्स एप्लीकेबल हो रहे थे, लैंग्वेज भी वही थी, तो बाद में उसका वो वन पेयर टू पेयर इसका कुछ ज्यादा इतना डर नहीं लगा, क्योंकि ओके क्वेश्चन तो इजी थे वैसे और पैटर्न अच्छा था, इसलिए दो चीजें आपने बोली सिर्फ आकांक्षा जब सीसैट का टेंशन था, क्योंकि यस सर पेपर वन की अगर बात सीसेट करें आप, के 70, हाँ पेपर वन की अगर सर पहले बात सीसेट के करें। मेरे, ओके ओके अच्छा आप सर, कंप्लीट कर लो, आप कंप्लीट कर लो। हाँ सीसेट के मेरा स्कोर 70 आ रहा था, सो उसी का ही मुझे डर था कि बॉर्डर पे है, हो जाए या ना हो जाए, ओके तो हो गया वो भी। ओके फाइन। आपने एक दो चीजें यहाँ पर बोली है विद रिस्पेक्ट टू पेपर वन, कि जो लो हैंगिंग फ्रूट्स होते हैं, मनु ने भी इसी लाइंस पर बोला था कि मनु एक अपना शब्द इस्तेमाल करते हैं उसके लिए, ही कॉल्स देम हलवा क्वेश्चंस। फाइन। और हमने वर्कशॉप में क्या सीखा था, लो हैंगिंग फ्रूट्स को पहले ग्रैब करना होता है। एंड जैसे आकांक्षा ने कहा, पहले लो हैंगिंग फ्रूट्स को ग्रैब कर लिया, उसके बाद प्रेशर जो तो डेफिनेटली था राइट, बाद में वो रिलीज होना शुरू हो गया। एंड अनदर थिंग दैट आकांक्षा सेड इज कि क्वेश्चन फॉर्मेट भले ही मुश्किल था, वन पे वन ओनली करेक्ट, टू ओनली, थ्री ओनली, ऑल फोर, लेकिन क्वेश्चन काफी सिंपल थे। सारे ही सिंपल नहीं थे, लेकिन उनमें से काफी क्वेश्चन सिंपल थे। दिस इज वॉट आकांक्षा हैज सेड एंड विच वॉज डेफिनेटली द केस। ठीक है, वी हैव वन और मोर पीपल हियर जिनसे मैंने बात नहीं की है। अनिकेत, अनिकेत आपसे मैंने बात नहीं की है, यस सर, प्लीज हेलो टर्न योर सर, कैमरा। आई कैन सी यू अनिकेत, क्या इनपुट है आपका? मेरा भी सर सेम ही रहा सर कि फर्स्ट पेपर में सरप्राइज था। पहले तो क्वेश्चन दे गया तो सर पहले तो पता ही नहीं चला कि कुछ नया हुआ है, तो मेरा एक फ्रेमवर्क है सॉल्व करने का, जैसे मॉक टेस्ट वगैरह में मैं अप्लाई करता हूँ कि पहले पॉलिटी के सारे क्वेश्चन बनाने हैं, फिर इकोनॉमी के वैसे वैसे करके, तो वैसे सॉल्व किया तो शुरू के 10 मिनट तो नहीं पता चला कि क्या क्या क्वेश्चंस अलग हुआ है, पर थोड़ी देर के बाद पता चला कि कुछ नया हुआ है क्वेश्चन पेपर में। बट सर मैंने ये सोचा कि ये क्वेश्चन हार्ड है तो सबके लिए हार्ड है, तो मतलब यही सोच के सर फिर मैंने उसको अप्लाई किया, जितना भी नॉलेज था जो भी था उसको किया। लगा नहीं था कि सर हो जाएगा, मतलब पता नहीं था कि क्वालिफाई हो जाएगा। उसके बाद सर सेकंड पेपर भी दिया, और सेकंड पेपर तो सर मेरा ऐसा था कि मुझे भी 70 के करीब ही आ रहे थे, मुझे भी लग रहा था होगा नहीं होगा, किसी कोचिंग के हिसाब से मैं पास कर रहा था, किसी में फेल हो रहा था, मतलब ऐसा ही सीन था 10 दिन से, तो सर यही सोच रहा था होगा नहीं होगा पता ही नहीं चल रहा था, तो सर यही था ओके सर। और सीसैट तो सर डिफिकल्ट था इस बार से, बाकी जैसे डेफिनेटली मैंने बताया सर वैसा ही। डेफिनेटली गाइस, आप लोगों ने काफी वैलिड इनपुट दिए और अपना एक्सपीरियंस शेयर किया है कि एज टू हाउ हाउ यू सॉल्व द पेपर ऑन द डी डे, और आपने प्रेशर को किस तरह से टैकल किया।
कोई कोई बंदा बहुत हंस रहा था, कोई बंदा शुरुआत में डर गया था, इट वाज अ मिक्स्ड मिक्स्ड थिंग गाइस। बस एक या दो क्वेश्चंस में पे मैं आपका ओपिनियन जानना चाहता हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चंस काफी इंटरेस्टिंग थे एंड दीज वर द क्वेश्चंस दैट मेड द डिफरेंस राइट। कट ऑफ में जो बंदा क्लियर करता है और जो क्लियर नहीं करता है उनमें बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता। हमारे जो दूसरे दोस्त भी हैं डोमिनेट प्रिलिम्स के भी कुछ हमारे दोस्त हैं जो नहीं क्लियर कर पाए। मैं इन क्वेश्चंस पर आपका ओपिनियन जानना चाहता हूँ। लाइक से फॉर एग्जांपल देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन हनी बीज, हनी बीज के ऊपर एक क्वेश्चन था एंड देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन ओरंगुटान वाला एक क्वेश्चन। फाइन, तो उनको इन दो क्वेश्चंस को आपने कैसे टैकल किया? बिकॉज एसेंशियली ये चीज हम कभी पढ़ के नहीं जाते हैं राइट। प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज से ही हम इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। हाउ डिड यू टैकल इट? नाउ आप हैंड रेस कर सकते हो, ऐसा नहीं कि मैं सबका ही इनपुट लूंगा इस पे। आप हैंड रेस कर सकते हो और आप बता सकते हो आपने किस तरह से अटेम्प्ट किया। सुजीत, सुदीप, सर एक्चुअली आफ्टर सीइंग दैट क्वेश्चन आई नो दैट आई नो द आंसर बट आई एम नॉट कॉन्फिडेंट सर बिकॉज आई वाज कंफ्यूज्ड विद बेयर एंड ओरंगउटान सर ऑन द क्वेश्चन द ओरंगउटान क्वेश्चन आई वाज कंफ्यूज्ड विद बेयर एंड सर आई एम ऑडिबल सर यार यू ऑडिबल, यू आर ऑडिबल। या आई वाज कंफ्यूज्ड विद बेयर एंड ओरंगउटान सर बिकॉज दे बोथ आर लुकिंग दे लुक सेम आई नो ओके, दैट व्हेन आई वाज किड आई यूज्ड टू वॉच टार्जन एंड देयर द एयर यूज्ड टू take the stick and they used to keep it in the ant's nest and they used to take it and they used to beat it sir I was able to remember that ओके, फाइन फाइन। yeah अगेन अगेन, so that made हाँ, different कंटिन्यू कंटिन्यू but सर, कंटिन्यू। sir so I was able to correlate with that and the closest resemblance is orangutan ओके, सो द ape क्लोजेस्ट yeah रिजेंबलेंस the वाज closest ओरंगुटान, resemblance दैट्स व्हाट is यू आर सेइंग। orangutan to the ape the chimpanzee that used to take it गॉट इट गॉट इट गॉट इट गॉट इट सुदीप। समीर यू आर सेइंग या हाँ हाँ सर, फर्स्ट ऑल कम विद दैट वॉगल डांस वाला, हनी बीज वाला। तो ओके उसमें जो बटरफ्लाई बटरफ्लाई ड्रैगन फ्लाई हनी बीज वॉक था, एक तो सीधा कट ड्रैगन फ्लाई और वॉक काट सकते हैं, क्योंकि ज्यादातर जो भी स्कीम वगैरह बनते हैं अगर हनी बी को प्रोटेक्ट करने बनते हैं, अगर नहीं तो। और एक होता है कि वेस्टर्न गार्ड्स में जो भी मिलते हैं मोस्टली बटरफ्लाई मिलते हैं, मतलब ये बटरफ्लाई यहाँ पे मिल गया या नॉर्थ ईस्ट में ये बटरफ्लाई मिल गया। कभी भी आप ड्रैगन फ्लाई या वॉक के रिगार्डिंग आज तक कुछ भी नहीं सुना होंगे, ठीक है मतलब ठीक ये अब्सक्योर था, ये पूरा ही अब्सक्योर था, मतलब है। ये तो ऐसे यू ही यू बस। एलिमिनेटेड दीज टू ऑप्शंस स्ट्रेट हाँ, ये अवे राइट अवे एलिमेंट हो रहे थे। एक तो था बटरफ्लाई और हनी बीज थे, तो ठीक है मेरे को हनी बीज ज्यादा प्रोवोकिंग लगा, क्योंकि लगा कि यही हो सकता है, क्योंकि इनमें क्वीन रहता है और इनको नेक्टर लगाने के लिए सारे ही जाते हैं एक साथ और नेक्टर लेके वापस आते हैं, तो लगा कि हनी बीज ही होगा, क्योंकि कोऑर्डिनेशन होता है, ये सारे एक जुट बन के ही रहते हैं और ओके okay. बटरफ्लाई अकेला अकेला भी घूमता रहता है। कोऑर्डिनेशन होता है एंड कम्युनिकेशन होता है उन हनी बीज में, दैट्स व्हाट हाँ यू सेइंग। फाइन, हाँ एनी हाँ एनीवन एल्स गाइस, एनीवन एल्स बटरफ्लाइज और ओरंगुटान वाला? हाँ मनु आप बताओ। सर, जैसे कि समीर ने बोला सेम मेरा भी हनीबीज पे यही कहता था कि ये ग्रुप एक्टिविटी है, तो ग्रुप ओके एक्टिविटी को हनीबीज का सबसे ज्यादा प्रोबेबिलिटी रहेगा इन चारों ऑप्शंस में। बटरफ्लाई भी करता होगा बट सबसे ज्यादा जो हम सुनते हैं वो हनी बीज से रिलेटेड है, वहाँ पे ये तो मैंने लिया। और एक्टिविटी है। ओरंगुटान वाले उसमें मैंने ये किया था कि ये जो एक्टिविटी बता रहा है स्टिक बनाना, ये जो भी ये काफी होशियार वाला काम है। हाँ इंटेलिजेंस रिक्वायर्ड है, और उससे हमारे तो पूर्वज एप या बंदर जो भी कहते हैं, हाँ मैं ऑब्वियसली फिशिंग कैट ऑर्डर तो निकल गया, बचा नहीं हो स्लॉथ सकता। ओरंगुटान। और स्लॉथ बियर वो इंसेक्ट इंसेक्ट नहीं खाता, मतलब उसका वो प्राइमरी वो नहीं रहता, तो बच्चा और ओरंगुटान पेड़ पे भी यही रहता है, पर तो इसलिए ओरंगुटान ही मैंने सुना। वेरी गुड गाइस। नाउ बीट मनु, बीट समीर, सुदीत एंड ऑल अदर्स, जिन्होंने ये दो क्वेश्चन की हम बात कर रहे हैं, हनीबीज वाला क्वेश्चन एंड ओरंगुटान वाला, ये हम बिल्कुल पढ़ के नहीं जाते हैं, ना ही हम इतने डॉक्यूमेंट्रीज देखने का हमारे पास टाइम होता है कि डिस्कवरी खोल के हम डॉक्यूमेंट्रीज देखते बैठे हैं। प्री एग्जिस्टिंग नॉलेज को आपने काफी अच्छी तरीके से अप्लाई किया, दिस इज वेरी सिमिलर टू फिजिबिलिटी टेस्ट गाइस, जो हम हमने डोमिनेट में सीखा था, और इसी कॉन्फिडेंस को हमने बरकरार रखा एग्जाम हॉल में। सुदीप, यू आर रेजिंग हैंड। I want to ask you a doubt regarding one question, sir. There is a question about due process of law. What is the literal meaning of due process of law? अच्छा, आप So the आंसर answers are given as कंटिन्यू कंटिन्यू and कंटिन्यू the answers were given as principle of natural justice and equality before law, fair
fair application of law, there are another options. That is, it can be eliminated. So it can be eliminated. So that answer, that option is. But I actually mark it as natural principle of natural justice. Is it correct, sir? No, let's not go into correctness of questions. See, okay. Today you have but, cleared, sir. Today you have cleared the sir, exam. Prelims sir. Are clear. Cut. No, sir. I let's actually not want to say discuss something about the correctness after of that. Questions, but it doesn't matter yeah, now. Okay, sir. Actually, आज, sir. Okay, आज ये sir. मैटर नहीं करता. आज ये मैटर नहीं करता. Sir, I want to guys, continue, sir. I want to continue. Guys, very quickly, another input from you guys. There were a few questions where, again, जैसे हमने वर्कशॉप में सीखा था. फिजिबिलिटी टेस्ट हम बोलते हैं या फिर मॉडरेशन पाथ की हम बात करते हैं. फॉर एग्जांपल देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन मशरूम्स. सम मशरूम्स आर हैव इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज. सिमिलरली देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन ग्रीन हाइड्रोजन इज एक्सपेक्टेड टू प्ले अ रोल इन द फ्यूचर समथिंग ऑन दिस लाइंस. इन दो क्वेश्चन को आपने कैसे टैकल किया? बिकॉज आंसर ऑल ऑफ द अबव था दोनों में. हाउ डू यू टैकल? सुदीप यू आर रेजिंग हैंड. आकांक्षा, समीर, पुष्पेंद्र, आप बोल सकते हो. टू दिस MI 10 I, यहाँ पर नाम नहीं दिख रहा है. कैमरा ऑन कर दो प्लीज. या सर, एक्चुअली आफ्टर आफ्टर एनालाइजिंग द पास्ट ईयर पेपर्स, आई केम टू वन कंक्लूजन दैट इफ देयर इज समथिंग, इफ देयर इज गिवन इन सम, इफ देयर इज अ स्टेटमेंट इज गिवन स्टार्टेड विद सम, देयर इज ऑलवेज समवन हु कैन कोरिलेट विद दैट. If you said there are some pessimists in the world, of course there will be pessimists involved. We need to identify just one. Yeah. So I actually, after reading the complete statement, it made sense. There could be some mushrooms. Obviously, there could be some mushrooms that I don't know. I don't even remember the characteristics, but there could be some mushrooms with that characteristics. Obviously, okay. There could be. There could be blooming something. So basically, okay, obviously, like computer. Basically, you went ahead with feasibility test. There, there, neither of us had a strong reason to either eliminate or choose any of the options, right? Ultimately, risk lena tha humko. Us question mein risk liye bina answer karna solely based on knowledge mushkil tha. Humne risk liya usko answer kiya. All of the above. And similar was the case with the other question. Green hydrogen is expected to play an important role. All of the above. Kyunki future ki baat kar raha hai, right? Is expected to play a significant role. The tone was tempered. Very good. See, there was one more question. मेरे सामने ये question है कि uranium enriched to the extent of at least XYZ% is required for the production of electricity. यहाँ पर भी मेरी आप लोगों से बात हुई है फोन के ऊपर. The way you said कि although answer पक्का पता नहीं था, लेकिन overemphasis आप लोगों ने spot किया. And the beauty of these questions, assertion reasoning वाले जो questions थे इस साल, आप लोगों ने ही ये मुझे बताया है आकर कि the beauty of these questions was if you are able to eliminate either of the two statements, आपको एक direct answer मिल रहा था. भले yes, ही दिखने में वो question काफी मुश्किल लग रहा था. Who's this? आकांक्षा. So many questions I solved by this assertion reasoning वाला जो pattern था उससे actually help हुई. हेल्प मिली मतलब एक अगर आप एलिमिनेट कर पा रहे हो तो आपको डायरेक्ट आंसर मिल रहा था. दैट्स व्हाट यू आर सेइंग आकांक्षा. यस यस सर. ओके सो यहां पर आई वुड लाइक टू ऐड वन मोर एग्जांपल. देयर वाज अ क्वेश्चन ऑन मार्सुपियल्स, राइट? मार्सुपियल्स पे क्वेश्चन था. ऑल्दो हमने मार्सुपियल्स को डायरेक्टली ना भी पढ़ा हो, जैसे मैं मेरे सामने देख रहा हूँ, एक स्टेटमेंट उसमें यह था कि मार्सुपियल्स कैन थ्राइव ओनली इन माउंटेन ग्रासलैंड्स विद नो प्रीडेटर्स. Now, I assume, आप लोगों ने इस स्टेटमेंट को तुरंत एलिमिनेट कर दिया होगा. जैसे मनु काफी कॉन्फिडेंटली बोल रहे हैं, अनिकेत काफी कॉन्फिडेंटली नॉड कर रहे हैं. अनिकेत क्यों एलिमिनेट किया था? सर प्रीडेटर के बिना सर सबसे पहले तो नाम तो सर सुना हुआ लग नहीं रहा था सर, मतलब याद नहीं था ऐसा कुछ भी. और मुझे पता था कि इंडिया में, मतलब उसमें कुछ ऐसा था कि वो इंडिया में नहीं मिलता, ऐसा कुछ उसमें स्टेटमेंट था एक शायद. तो पहला थॉट ये है कि ऐसा कौन सा एनिमल है जो इंडिया में नहीं मिलता है. मतलब पहले तो ऐसे लगा कि हो सकता है कि यही रॉन्ग हो, बट फिर मैंने सोचा सेकंड स्टेटमेंट था कि विथ नो प्रीडेटर, और ऐसा कुछ हाइट पे लिखा था कि हाइट पे मिलता है और ऐसा कोई प्रीडेटर नहीं है. और तो मुझे यही लगा कि प्रीडेटर नहीं है तो या तो ये मतलब एपेक्स कोई प्रीडेटर ही हो सकता है, किसका कोई प्रीडेटर ना हो.
मुझे लगा, मुझे मतलब ये रॉन्ग लगा, क्योंकि क्योंकि जितने भी बेसिकली एपेक्स बेसिकली प्रेडेटर वो है हो नाम सकता है, पता है मुझे। अनिकेत अनिकेत एंड एवरीवन एल्स बेसिकली ये बोल सकते हैं कि ये दिस स्टेटमेंट वाज नॉट काउंटिंग फिजिबल, फिजिबल हाँ मतलब फिजिबल नहीं नहीं लग लग रहा। रही थी, और अगर हमने इसको एलिमिनेट कर दिया वी गॉट अ डायरेक्ट आंसर। और एक एक हाँ मजेदार बात ये है जो अनिकेत ने बताई, मार्सुपियल का मतलब भले ही पता ना हो आपको आंसर जरूर मिल रहा था जस्ट बाय एलिमिनेटिंग स्टेटमेंट टू। तो यूपीएससी ने भले ही एक हमको एक परसेप्शन ये दिया था कि पेपर को हमने बहुत डिफिकल्ट बना दिया है, लेकिन उतने ही हिंट्स भी दे रखे थे क्वेश्चंस में ताकि हम उन हिंट्स को पकड़कर आंसर डिराइव कर पाए। सर दोनों मैं, बोल रहे हो हाँ सर मैं ये बोलना चाह रहा था कि मार्सुपियल वाले क्वेश्चन में पहले पहली बार जब क्वेश्चन देखा तो वो क्लिक ही नहीं कर रहा कि ये क्या चीज है, तो ठीक है मैं देखा कि हाँ बट इट इज सॉल्वेबल सो आई विल पुट इट इन राउंड नेक्स्ट राउंड। देख रहा हूँ। ओके जब नेक्स्ट राउंड में आया तो मैंने हिंदी में देखा तो इसमें शिशु धानी स्तनी लिखा हुआ है, तब इस तब मुझे एग्जैक्टली कंगारू क्लिक कर गया। जैसे कंगारू क्लिक किया वो फिर तो इजी था क्वेश्चन, फिर क्वेश्चन में समझ में आ गया कि अच्छा सेकंड स्टेटमेंट फालतू में दिया है और हाँ इंडिया में कंगारू पाए नहीं जाते हैं तो दैट्स अ बस। वेरी स्मार्ट वे, दैट्स अ वेरी स्मार्ट वे टू डू थिंग्स। वैसे मनु आपको मतलब समझ में नहीं आ रहा था, आपने हिंदी में पढ़ा जी राइट, सर, और आपको डायरेक्टली आंसर उस वहां पर क्लिक हो गया। हाँ सर, वेरी गुड वेरी गुड। एक और क्वेश्चन मुझे याद आ रहा है, मुझे यहाँ पर मैंने मार्क भी कर रखा है। एक टेम्पलेट हमने डिस्कस किया था गाइस एग्जाम से कुछ दिन पहले, जिसमें हमने ये डिस्कस किया था कि अगर स्ट्रक्चर क्वेश्चन का ऐसा है एक्स वाई जेड इज डन बाय एबीसी, वहां पर बिल्कुल उसको हमको किस तरह से मार्क करना है उस आंसर को, वो वाला भी टेम्पलेट हमको यूज हुआ है एग्जाम में। आप लोगों में से किसी ने यूज किया है वो टेम्पलेट? फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन था, द अरब पीस इनिशिएटिव मेडिएटेड बाय सऊदी अरेबिया वॉज साइंड बाय इजराइल एंड अरब लीग। दिस इज जस्ट वन एग्जाम्पल आई एम गिविंग राइट। तो आप लोगों से बात करने के बाद मुझे कई स्टूडेंट्स ने ये बोला, जिनका क्लियर हुआ भी है, कुछ लोगों का नहीं भी हुआ है, उन्होंने ये टेम्पलेट यूज किया है एग्जाम में, दे यू आर एबल टू मार्क द आंसर। सुदीप आप कुछ बोल रहे हो? सुनो सुनो समीर आप बोल रहे हो? सुनो। हाँ सर, ये क्वेश्चन मेरा सही है। सर वो एक्स वाई जेड बाय एबीसी वाला जो भी था, मैं पहले से जो भी प्रीवियस ईयर पीवाई के था, ये बाय आरबीआई होता है या बाय एक्स वाई जो भी होता है, ये मोस्ट ऑफ दी केसेस में ये रॉन्ग देते हैं ये चीज। तो मैं भी यही टेम्पलेट यूज करके एक एलिमिनेट किया तो डायरेक्ट आंसर था सर। हाँ एक्चुअली हाँ सुदीप यस प्लीज। सर एक्चुअली आप मोस्ट ऑफ द एसेसमेंट क्वेश्चंस व्हाट आई डिड दिस सर, आई वाज एबल टू फर्स्ट ऑफ ऑल आई आई रेड द टू स्टेटमेंट्स एंड आई जस्ट आई वाज एबल टू आइडेंटिफाई द रेड रेड फ्लैग्स क्या रेड फ्लैग एंड आइडेंटिफाई ओवर किया एम्फेसिस आइडेंटिफाई किया आपने? सर, नॉट इन दिस स्टेटमेंट सर, बट देयर इज सम ओवर एम्फेसिस और समथिंग दैट इज कॉल्ड एलवे फॉर्म्स एडवर्ब्स ओके डायरेक्टली और विदाउट प्रेडेटर्स विद नो प्रेडेटर हाँ समथिंग एक्सट्रीम एंड ऑल नन गॉट योर पॉइंट गॉट योर पॉइंट, या यू आर एबल टू स्पॉट एंड दोज रेड सम फ्लैग्स, ये आप बता रहे हो सुदीप, ऐसे रैंडम वेरी गुड। नंबर्स 3.2% ग्रोथ गुड्स, तो इट वाज साउंडेड सो रैंडम सर, सो आई वाज एबल टू आर्बिट्री आइडेंटिफाई नंबर्स दोज की आप बात कर रहे हो, आर्बिट्री नंबर्स आपने स्पॉट किया, ठीक या है सो आई वाज एबल टू ठीक है। स्पॉट दोज रेड फ्लैग्स एंड इफ द क्वेश्चंस इफ द एंड देन आई रेड द स्टेटमेंट इफ इट मेड सेंस Even though it had some red flags, but it made sense. I will be going on with it as right. But if that doesn't make any sense, and it there are some red flags, so I will be marking it as wrong. So most of the अगेन questions अगेन आप were अगेन अगेन दिस इज yes नथिंग बट एप्लीकेशन ऑफ फिजिबिलिटी टेस्ट जो हमने बार बार डिस्कस sir किया। वेरी yes sir गुड वेरी गुड। सुदीप सी आई हैव वन मोर क्वेश्चन बिफोर मी, सी देयर वाज दिस क्वेश्चन, चीफ पर्पस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ अ कंट्री, प्रिंटेड ये हमने गवर्नमेंट 2021 और प्रीवियस 2022 के क्वेश्चंस बार बार हमने किए थे वर्कशॉप में, एंड यू मस्ट हैव अंडरस्टूड इन द एग्जाम हॉल कि दिस इज अ डायरेक्ट रिसाइकलिंग ऑफ अ क्वेश्चन फ्रॉम अ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, 2021 से रिसाइकल किया हुआ था, और इसका आंसर आप लोगों ने काफी आसानी से मार्क कर दिया। लाइक द वे आई हैव बीन स्पीकिंग टू यू फॉर क्वाइट सम डेज, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स हैव सेड कि ये आंसर काफी आसान था सॉल्व करने के लिए, क्योंकि 21 और 22 के हमने पेपर काफी अच्छे से हमने उसको प्रिपेयर किए हुए थे। फाइन, यहाँ पर और किसी का कुछ इनपुट देना अगर बचा है तो गाइज यू कैन गिव योर इनपुट। कोई ऐसा बच्चा है जिन्होंने बात नहीं की है? पुष्पेंद्र ने की है, मनु ने की है, आकांक्षा, सुदीप्त, अनिकेत, समीर,
M1, MI10-1 पता नहीं कौन है, सीक्रेट रखना चाहते हैं अपनी आइडेंटिटी। ठीक है गाइस, गाइस नाउ अगेन अगेन आई वुड थैंक यू टू बी प्रेजेंट इन द सेशन एट सच अ शॉर्ट नोटिस। आप बहुत शॉर्ट नोटिस पर आप आए हो इस सेशन में, एंड वंस मोर आई वुड कॉन्ग्रेचुलेट यू गाइज फॉर क्लियरिंग प्रीलिम्स एंड क्लियरिंग प्रीलिम्स डिस्पाइट द फैक्ट दैट इट वॉज इन अ सेंस a radical departure from the format of the paper. I would also add this point ki I know many rankers, I have been speaking to many rankers jinhone phir se exam diya tha for rank improvement, jo nahi clear kar paaye hain prelims ko, kisi ka CSAT atak raha hai, kisi ka paper 1 atak raha hai, they are rankers already, fine, aap logon ne clear kiya hai, so let's take this as a golden opportunity. इसको एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी की तरह लेते हैं एंड लेट्स मेक द मैक्सिमम आउट ऑफ इट। फाइनल लिस्ट में हम सब का नाम, आप सब का नाम, मेरा तो नहीं आ सकता, फाइनल लिस्ट में आप सब का नाम होना चाहिए। इसी डायरेक्शन में हम मेहनत करेंगे और मैंने आपसे बात भी की है फोन पर, ऐसे की अगर बात करें तो डोमिनेट, जैसे डोमिनेट प्रीलिम्स था उसी तरह से डोमिनेट ऐसे 2023 मैं हेड कर रहा हूं, मैं आपको उसमें मेंटर करूंगा। रही जीएस की बात, वो किस तरह से करना है वो भी हम डिस्कस करेंगे, टेलीग्राम ग्रुप पर हम कनेक्टेड हैं ही। अगर किसी का कुछ इनपुट है बाकी देने का गाइस, यू कैन गिव योर इनपुट और वी कैन एंड द सेशन। किसी को कुछ बोलना है? थैंक यू सर, थैंक यू फॉर एवरीथिंग, थैंक यू, फाइन फाइन सर, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू फॉर, यस सर, मतलब थैंक यू सर, आपका आयोजनों के ऊपर ब्लेसिंग टाइप के हैं सर। अरे नहीं यार, केम लाइक अ ब्लेसिंग, नहीं सर आप सर ये मत बोला करो, बट सर ये है सर, सर आई वांट टू शेयर एन एक्सपीरियंस ऑन माय एग्जाम हॉल। अच्छा सुदीप, सुदीप, हां सुदीप, या मोस्ट ऑफ माय फेलो स्टूडेंट्स हु आर राइटिंग द एग्जाम दे वर सिटिंग आइडल सर, मोस्ट ऑफ देम सर, आई वाज दे वर अनेबल टू नो हाउ टू स्टार्ट, हाउ टू इनिशिएट, हाउ टू व्हाट टू डू, दे वर इन अ डायलेमा, बट आई वाज एबल टू गेट ओवर द डायलेमा एंड आई नो व्हाट टू आइडेंटिफाई, व्हाट टू डू, it's not about how, it's about what they what need to identify, what need to be done, how to tackle the question. So I was that is the most of the time I was able to, I mean, remember you sir, I think because of your guidance, I mean exam, your tricks. Are you saying that in the exam hall you were able not to exam me? Not exam sir, after the exam. Good That was really really helpful sir, because I think it Fine. Could be enabled without that. Fine, fine. Now, Sudipt, Manu, Aniket, Samir, Samir Pushpendra, Akanksha, Aniket, everyone. Guys, we'll be in touch, connected rahenge, and we'll make all the efforts to find your names in the final list. On this note, guys, let's end the session. Thanks for being there. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you so much, sir.